योएल पहला बाब खुदावंत का कलाम जो योएल बिन फतुएल पर नाजिल हुआ ए बूढ़ो सुनो ए जमीन के सब बाशिंदो कान लगाओ क्या तुम्हारे या तुम्हारे बाप दादा के अयाम में कभी ऐसा हुआ कि तुम अपनी औलाद से इसका तस्करा करो और तुम्हारी औलाद अपनी औलाद से और उनकी औलाद अपनी नस्ल से बयान करे कि जो कुछ टिड्डियों के एक गोल से बचा उसे दूसरा गौल निगल गया और जो कुछ दूसरे से बचा उसे तीसरा गौल चट कर गया और जो कुछ तीसरे से बचा उसे चौथा गोल खा गया ए मतवालो जागो और मातम करो ए मैं नोशी करने वालों, नई मैं के लिए चिल्लाओ क्योंकि वो तुम्हारे मुंह से छिन गई है क्योंकि मेरे मुल्क पर एक कौम चढ़ाई है जिसके लोग जोरावर और बेशुमार हैं उनके दांत शेर बब्बर के से हैं और उनकी धाड़े शेरनी की सी हैं उन्होंने मेरे ताकिस्तान को उजाड़ डाला और मेरे इंजीर के दरख्तों को तोड़ डाला है उन्होंने उनको बिल्कुल छील छाल कर फेंक दिया उनकी डालियां सफेद निकल आईं। तुम मातम करो जिस तरह दुल्हन अपनी जवानी के शोहर के लिए टाट ओढ़कर मातम करती है नजर की कुर्बानी और तपावन खुदावंत के घर से मौकूफ हो गए। खुदावंत के खिदमत गुजार काहिन मातम करते हैं खेत उजड़ गए जमीन मातम करती है क्योंकि गल्ला खराब हो गया नई मैं खत्म हो गई और रोगन जाया हो गया ए किसानों खजालत उठाओ ऐ ताकिस्तान के बागवानों नौहा करो क्योंकि गेहूं और जौ और मैदान के तैयार खेत बर्बाद हो गए ताक खुश्क हो गई इंजीर का दरख्त मुरझा गया अनार और खजूर और सेब के दरख्त हां मैदान के तमाम दरख्त मुरझा गए, और बनी आदम से खुशी जाती रही ए काहिनो कमरे कसकर मातम करो ऐ मस्बा पर खिदमत करने वालों वावेला करो ए मेरे खुदा के खादिमों आओ, रात भर टाट ओढ़ो क्योंकि नजर की कुर्बानी और तपावन तुम्हारे खुदा के घर से मौकूफ हो गए रोजा के लिए एक दिन मुकद्दस करो मुकद्दस महफिल फराहम करो बुजुर्गों और मुल्क के तमाम बाशिंदों को खुदावंद अपने खुदा के घर में जमा करके उससे फरियाद करो उस रोज पर अफसोस क्योंकि खुदावंत का रोज नजदीक है वो मुतलक मुतलिक तरफ से बड़ी हलाकत की मानदा आएगा क्या हमारी आंखों के सामने रोजी मौकूफ नहीं हुई और हमारे खुदा के घर से खुशी और शादमानी जाती नहीं रही बीज ढेलों के नीचे सड़ गया गल्ला खाने खाली पड़े हैं खिते तोड़ डाले गए क्योंकि खेती सूख गई जानवर कैसे कराहते हैं गाय बैल के गले परेशान हैं क्योंकि उनके लिए चिरागा नहीं है हां भेड़ों के गले भी नेस्त हो गए हैं खुदावंद मैं तेरी फरियाद करता हूं क्योंकि आग ने बियाबान की चिरागाहों को जला दिया और शोला ने मैदान के सब दरख्तों को भस्म कर दिया है जंगली जानवर भी तेरी तरफ तकते हैं क्योंकि पानी की नदियां सूख गईं और आग बियाबान की चिरागाहों को खा गई योएल दूसरा बाब सयोन में नरसिंगा फूंको मेरे कोहे मुकदस पर सांस बांधकर जोर से फूको मुल्क के तमाम बाशिंदे थरथराए क्योंकि खुदावंत का रोज चला आता है बल्कि आ पहुंचा है अंधेरे और तारीकी का रोज अबरे स्या और जुलमात का रोज है एक बड़ी और जबरदस्त उम्मत जिसकी मानंद न कभी हुई और न साहाय दराज तक उसके बाद होगी पहाड़ों पर सुबह सादिक की तरह फैल जाएगी गोया उनके आगे आगे आग भसम करती जाती है और उनके पीछे पीछे शोला जलाता जाता है उनके आगे जमीन बागेदन की मानिंद है और उनके पीछे वीरान बियाबान है हां उनसे कुछ नहीं बचता उनकी नमूद घोड़ों की सी है और सवारों की मानिंद दौड़ते हैं पहाड़ों की चोटियों पर रथों के खड़खड़ाने और भूसे को भस्म करने वाले शोलाए आतिश के शोर की मानिंद बुलंद होते हैं वो जंग के लिए सफ जबरदस्त कौम की मानंद हैं। उनके रूबरू लोग थरथराते हैं सब चेहरों का रंग फक हो जाता है वो पहलवानों की तरह दौड़ते और जंगी मर्दों की तरह दीवारों पर चढ़ जाते हैं सब अपनी अपनी राह पर चलते हैं और सफ नहीं तोड़ते वो एक दूसरे को नहीं धकेलते हर एक अपनी राह पर चला जाता है वो जंगी हथियारों से गुजर जाते हैं और बेतरतीब नहीं होते वो शहर में कूद पड़ते और दीवारों और घरों पर चढ़कर चोरों की तरह खिड़कियों से घुस जाते हैं उनके सामने जमीनों आसमान कांपते और थरथराते हैं सूरज और चांद तारीख और सितारे बेनूर हो जाते हैं और खुदावंद अपने लश्कर के सामने ललकारता है क्योंकि उसका लश्कर बेशुमार है और उसके हुक्म को अंजाम देने वाला जबरदस्त है क्योंकि खुदावंद का रोजे अजीम नहायत खौफनाक है कौन उसकी बर्दाश्त कर सकता है लेकिन खुदावंद फरमाता है अब भी पूरे दिल से और रोजा रख कर और गिरे ओजारी ओ मातम करते हुए मेरी तरफ रजू लाओ और अपने कपड़ों को नहीं बल्कि दिलों को चाक करके खुदावंद अपने खुदा की तरफ मतवजा हो क्योंकि वो रहीम व मेहरबान कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है और अजाब नाजिल करने से बाज रहता है कौन जानता है कि वो बाज रहे और बरकत बाकी छोड़े जो खुदावन तुम्हारे खुदा के लिए नजर की कुर्बानी और तपावन हो सयून में नरसिंगा फूको और रोजा के लिए एक दिन मुकदस करो मुकदस महफिल फराहम करो तुम लोगों को जमा करो जमायत को मुकदस करो बुजुर्गों को इकट्ठा करो बच्चों और शीरखारों को भी फराहम करो दूल्हा अपनी कोठड़ी से और दुल्हन अपने खिलवत खाना से निकल आए काहेन यानी खुदावंत के खादम दियोड़ी और के दरमियान गिरे उजारी करें और कहें ऐ खुदावंद अपने लोगों पर रहम कर और अपनी मेरास की तोहिन ना होने दे ऐसा न हो कि दूसरी कौमें उन पर हकूमत करें वो उम्मतों के दरमियान क्यों कहें कि उनका खुदा कहां है तब खुदावंद को अपने मुल्क के लिए गैरत आई और उसने अपने लोगों पर रहम किया फिर खुदावंद ने आपने लोगों से फरमाया मैं तुमको अनाज और नई मैं और तेल अता फरमाऊंगा और तुम उनसे शेर मैं फिर तुमको कामों में रुसवा ना करूंगा और शिमाली लश्कर को तुमसे दूर करूंगा और उसे खुश्क बियाबान में हांक दूंगा उसके अगले मशरकी समुन्दर में और पिछले मगरबी समुन्द्र में होंगे उससे बदबू उठेगी और औफनत फैलेगी क्योंकि उसने बड़ी गुस्ताखी की है ऐ जमीन हरासान ना हो खुशी और शादमानी कर क्योंकि खुदावन ने बड़े बड़े काम किए हैं ऐ दश्ती जानवरों हरासान ना हो क्योंकि बियाबान की चिरागा सब्ज होती है और दरख्त अपना फल लाते हैं अंजीर और ताक अपनी पूरी पैदावार देते हैं बस ए बनी सहून खुश हो और खुदावंद अपने खुदा में शादमानी करो क्योंकि वो तुमको पहली बरसात इतदाल से बख्शेगा वही तुम्हारे लिए बारिश यानी पहली और पिछली बरसात बर वक्त भेजेगा यहां तक के खलियान गेहूं से भर जाएंगे और हौज नई मै और तेल से लबरेज होंगे और उन बरसों का हासिल जो मेरी तुम्हारे खिलाफ भेजी हुई फौज मलख निगल गई और खाकर चट कर गई तुमको वापस दूंगा और तुम खूब खाओगे और शेर होगे और खुदावंद अपने खुदा के नाम की जिसने तुमसे अजीब सलूक किया सताइश करोगे और मेरे लोग हरगिज शर्मिंदा ना होंगे तब तुम जानोगे कि मैं इसराइल के दरमियान हूं और मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूं और कोई दूसरा नहीं और मेरे लोग कभी शर्मिंदा ना होंगे और इसके बाद मैं हर फर्द बशर पर अपनी रूह नाजल करूंगा और तुम्हारे बेटे बेटियां नबूवत करेंगे तुम्हारे बूढ़े ख्वाब और जवान रोया देखेंगे बल्कि मैं उन अयाम में गुलामों और लौंडियों पर अपनी रूह नाजल करूंगा और मैं जमीन व आसमान में अजाइब जाहिर करूंगा यानि खून और आग और धुएं के सतून इससे पेशतर के खुदावन का खौफनाक रोजे अजीम आए आफताब तारीख और महताब खून हो जाएगा और जो कोई खुदावन का नाम लेगा निजात पाएगा क्योंकि कोहे सेयोन और यरूशलिम में जैसा खुदावन ने फरमाया है बच निकलने वाले होंगे और बाकी लोगों में वो जिनको खुदावंद बुलाता है जोयल तीसरा बाब उन अयाम में और उसी वक्त जब मैं यहूदा और यरूशलेम के असीरों को वापस लाऊंगा तो सब कौमों को जमा करूंगा और उनको यहू सफ्त की वादी में उतार लाऊंगा और वहां उन पर अपनी कौम और मेरास इसराइल के लिए जिनको उन्होंने कौमों के दरमियान परागंदा किया और मेरे मुल्क को बांट लिया हुज्जत साबित करूंगा हां उन्होंने मेरे लोगों पर कुर्रा डाला और एक कस्बी के बदले एक लड़का दिया और मैं के लिए एक लड़की बेची ताकि मैं खुआरी करें बस ए सौर सैदा और फलिस्तीन के तमाम इलाकों मेरे लिए तुम्हारी क्या हकीकत है क्या तुम मुझको बदला दोगे और अगर दोगे तो मैं वहीं फौरन तुम्हारा बदला तुम्हारे सिर पर फेंक दूंगा चूंकि तुमने मेरा सोना चांदी ले लिया है और मेरी लतीफ व नफीस चीजें अपने मंदिरों में ले गए हो और तुमने यहूदा और यरूशलेम की औलाद को यूनानियों के हाथ बेचा है ताकि उनको उनकी हदूद से दूर करो इसलिए मैं उनको उस जगह से जहां तुमने बेचा है वरंगीखता करूंगा और तुम्हारा बदला तुम्हारे सिर पर लाऊंगा और तुम्हारे बेटे बेटियों को बनी यहूदा के हाथ बेचूंगा और वो उनको अहले सबा के हाथ जो दूर के मुल्क में रहते हैं बेचेंगे क्योंकि ये खुदावंत का फरमान है कौमों के दरमियान इस बात की मुनादी करो लड़ाई की तैयारी करो बहादुरों को बरंगीखता करो जंगी जवान हाजिर हों वो चढ़ाई करें अपने हल के फालों को पीट कर तलवारें बनाओ और हंसवों को पीट कर भाले कमजोर कहे कि मैं जोरावर हूं ए इर्द गिर्द की सब कौमों जल्द आकर जमा हो जाओ ए खुदावंद अपने बहादुरों को वहां भेज दे कौमे बरंगीखता हूं और यहू सफ्त की वादी में आए क्योंकि मैं वहां बैठकर इर्द गिर्द की सब कौमों की अदालत करूंगा हंसवा लगाओ क्योंकि खेत पक गया है आओ रौदो क्योंकि हौज लबालब और कोहलू लबरेज हैं क्योंकि उनकी शरारत अजीम है गिरो पर गिरो इनफिसाल की वादी में है क्योंकि खुदावंत का दिन इनफिसाल की वादी में आ पहुंचा सूरज और चांद तारीख हो जाएंगे और सितारों का चमकना बंद हो जाएगा क्योंकि खुदाबंद सयून से नारा मारेगा और यरूशलेम से आवाज बुलंद करेगा और आसमान और जमीन कांपेंगे क्योंकि खुदाबंद अपने लोगों की बनागा और बनी इसराइल का कला है बस तुम जानोगे कि मैं खुदावन तुम्हारा खुदा हूं जो सयून में अपने कोहे मुकदस पर रहता हूं तब यरूशलेम भी मुकदस होगा और फिर उसमें किसी अजनबी का गुजर ना होगा और उस रोज पहाड़ों पर से नई मैट टपकेगी और टीलों पर से दूध बहेगा और यहूदा की सब नदियों में पानी जारी होगा और खुदावंत के घर से एक चश्मा फूट निकलेगा और वादी शैतिम को सैराब करेगा मिसर वीराना होगा और अदोम सुनसान बियाबान क्योंकि उन्होंने बनी यहूदा पर जुल्म किया और उनके मुल्क में बेगुनाहों का खून बहाया लेकिन यहूदा हमेशा आबाद और दर पुश्तरपुश्त कायम रहेगा क्योंकि मैं उनका खून पाक करार दूंगा जो मैंने अब तक पाक करार ना दिया था क्योंकि खुदावन सयून में सकूनत पजीर है